हाय गाइस, तो आज हमारे पास है एयर गन, जो कि जिसका वीडियो हमने पिछले वीडियो में जो कि ये एयर गन थी, ये वही है छोटी वाली। सो इसके साथ हमें सिर्फ 200 बुलेट्स मिलती है। ये रही 100 बुलेट्स एंड ये रही 200 बुलेट्स। तो ये है हमारे पास 100 के दो बॉक्स। तो ये हमारे पास है 200 बुलेट्स। सो अब हमारे पास है नई वाली एयर गन, जो कि काफ़ी ज़्यादा गाइस बड़ी है। तो आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो फिर चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, ये रही हमारी नई वाली एयर गन। सो इसके अंदर क्या है, नो लाइसेंस रिक्वायर्ड। बाद में ये चाइनीज़ ही है, लेकिन चलिए इसके अंदर से हम निकालते हैं हमारी एयर गन। सो पहले तो हमें देखने को मिल जाती है ये वाली हमारी एयर गन, जो कि इसके मुकाबले काफ़ी ज़्यादा गाइस बड़ी है। आप देख सकते हैं कि गाइस इसकी साइज़ कहाँ और इसकी कहाँ। ये तो इसके सामने बच्चा है। सो अब हमारे पास है, हमको इसके अंदर मिलता है एक ये कवर, जो कि हम बेल्ट के साथ लगा सकते हैं। और मिलते हैं इसके साथ भी हमें 200 बुलेट्स, 100 के दो पैकेट्स। तो इसको हम रखते हैं इधर और लेते हैं हमारा ये कवर, जो कि फुल लेदर का है गाइस, जिसके अंदर इस टाइप के 3 बटन्स हैं। और इस साइड से हमें बेल्ट के अंदर रखने के लिए ये 2 क्लिप भी मिल जाती है। और ये बिना बेल्ट के रखने के लिए एक स्टील का इस टाइप का मिल जाता है। और इसके अंदर हमारी ये गन कुछ इस तरीके से चली जाएगी और ये हो जाएगा इस तरीके से बंद, जो कि काफ़ी ज़्यादा टाइट है गाइस, लिटरली। सो ये रही हमारी एयर गन, जिसको हम इस तरीके से बेल्ट के अंदर लगा सकते हैं इस कवर की मदद से। सो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर ये कितनी बड़ी लग रही है। और अगर हम छोटी वाली इसके अंदर डालें तो साइज़ के अंदर गाइस कितना ज़्यादा डिफरेंस है, आप देख सकते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं ये छोटी वाली तो इसके अंदर दिख भी बड़ी मुश्किल से रही है। और ये इन दोनों का साइज का डिफरेंस गाइस बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि इसके प्राइस के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। और हमारे पास है ये बुलेट्स। तो फिर चलिए इसमें से एक को बोलते हैं, इसको गाइस पैलेट्स बोलते हैं। और इस एक पैकेट के अंदर आती है 100 पैलेट्स, जो कि इसके साथ में ही आया है। और इसकी ये जो पैलेट है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। सो गाइस, ये कुछ इस तरीके की आती है ये पैलेट, आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप की होती है ये। और ये लग भी जाती है गाइस, ये लग भी सकती है, जी हाँ। सो अब चलिए देखते हैं कि ये हमारी गन के अंदर फिक्स हो जाती है या नहीं। हो ही जाएगी, क्योंकि इसकी ये पैलेट है। और हाँ गाइस, ये ना काफ़ी ज़्यादा टाइट है। और इसका हम साउंड चेक करते हैं एक बार। ओ माय गॉड गाइस, इसका साउंड ना गाइस काफ़ी ज़्यादा है, जो कि हमने वो छोटी वाली एयर गन के अंदर जैसे हमने साउंड इंक्रीज किया था उससे भी ज़्यादा गाइस, आप देख सकते हैं। और गाइस ये ना गूंज भी रहा है, इतना ज़्यादा इसका आवाज़ आ रहा है। तो फिर चलिए हम इसका टेस्ट करते हैं कि ये मोबाइल के जो गोरिल्ला ग्लास होते हैं उसको ये तोड़ सकती है या नहीं। तो हमने डाली ये पैलेट इसके अंदर, जो कि मैंने आपको इसके अंदर दिखाया था छोटी वाली के अंदर, ये ऐसे तरीके से डलती है।
तो फिर चलिए अब जल्दी से हम ट्राई करते हैं इसको गोरिल्ला ग्लास के अंदर। सो गाइस, इसकी जो छोटी गन की जो पैलेट्स थी उसको मैंने भर लिया इस डिब्बी के अंदर, आप देख सकते हैं। और हमारे पास है ये गोरिल्ला ग्लास जो कि फ़ोन के अंदर यूज़ होता है। तो फिर चलिए हम इसको टेस्ट करते हैं कि क्या ये इसको फोड़ सकती है गाइस या नहीं। तो फिर ये रही हमारी एयर गन और ये रहा हमारा गोरिल्ला ग्लास। और हमारे पास है ये पैलेट्स। तो फिर चलिए एक पैलेट लेते हैं। ये रही हमारी पैलेट, ये रही हमारी एयर गन। तो इसको डाला हमने इसके अंदर। ये हो गई लोड। और अब हमारे पास है ये छोटी वाली एयर गन। तो फिर इसका साउंड उतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन इससे 30 गुना ज़्यादा का इसका साउंड है। तो इसके अंदर भी हम डालते हैं एक पैलेट, ये रही दूसरी। ये भी हो गई गाइस लोड। 2 मिनट, क्या है कि ये निकल गई। ये भी हो गई गाइस लोड। तो ये रही हमारी दोनों लोडेड एयर गन्स और ये रहा हमारा गोरिल्ला ग्लास। तो फिर चलिए जल्दी से गाइस स्टार्ट करते हैं एयर गन। गाइस, आपने जैसे कि देखा गाइस, ये ग्लास का क्या हाल हुआ है गाइस। ओ माय गॉड, आप देख सकते हैं कि ये ग्लास का क्या हाल किया है इस एयर गन ने। हाँ गाइस, ये एयर गन ने क्या हाल किया है गाइस इस ग्लास का। और चलिए मैं सोचता हूँ कि एक बार छोटी वाली से भी ट्राई कर लेते इधर नीचे, जो कि आधा ही टूटा, नीचे से नहीं टूटा। ये रखा हमने ग्लास, ये ले ली हमने छोटी वाली एयर गन। तो चलिए मैं इसको करता हूँ जल्दी से लोड। गाइस, ये हो गई हमारी छोटी वाली एयर गन लोड। तो फिर चलिए ट्राई करते हैं। नहीं गाइस, ये ना कुछ नहीं कर सकती, फिर भी एक बार एक चांस देते इसको। नहीं, एक और, शायद इसके अंदर गोली फंस तो नहीं गई गाइस, देखता हूँ मैं। ओ माय गॉड गाइस, इसके अंदर तो गोली फंस गई है। कहाँ से ये लगेगा, देखिए। ये जो आपको थोड़ा सा दिख रहा है वो इसलिए कि इसके अंदर ना गोली फंस चुकी है। तो इसको कैसे निकालेंगे गाइस, उसकी वीडियो लाऊं। तो इस वीडियो में 20 लाइक्स, तो वो वीडियो भी लाने वाला हूँ मैं। चलिए पहले मैं इसको निकाल लेता हूँ। गाइस, मैंने निकाल ली है नई पैलेट और इसके अंदर जो पैलेट फंसी हुई थी उसको भी मैंने निकाल लिया। तो अब चलो मैं इसको डालता हूँ ये छोटी वाली एयर गन के अंदर। ये जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने डाल दी है, देखिए आप, ये मैंने डाल दी, जो कि ये रही। तो अब चलिए इसको चला दे गाइस इस गोरिल्ला ग्लास के ऊपर। रेडी एंड 3, 2 एंड 1। ओह गाइस, ये ना इसने भी तोड़ा इसको, लेकिन उतना नहीं, ये इसके आर पार नहीं हो सकी। देखिए आप, ये मैं एयर गन इसके पीछे इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि आपको ये दिख सके ठीक से। देखिए ये इतना ही सिर्फ टूटा है, ये इस छोटी वाली एयर गन की मदद से। और ये बड़ी वाली की मदद से ना गाइस, आप देख सकते हैं कि ये पूरी आर पार हो गई। ओ माय गॉड गाइस, जो कि पूरी आर पार हो गई। इसके अंदर होल हो चुका है गाइस। और ये फूटने के बाद ना गाइस, इसकी जो
गोली है वो मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे पिचक जाती है। पीछे से ना ये पिचक जाती है कुछ इस तरीके से, पीछे से जैसे पिचक गई है। ये जो मैंने छोटी वाली के अंदर डाली थी और ये जो मैंने बड़ी वाली के अंदर गाइस डाली थी, जो कि एकदम खत्म ही हो चुकी है गाइस, ये दूसरी बार नहीं चल सकती। और ये रही हमारी छोटी वाली के अंदर डाली हुई पैलेट, जो कि शायद चल सकती है। एक बार चलिए ट्राई करते हैं। सो ये ले ली हमने एयर गन। बड़ी वाली के अंदर ट्राई करते हैं, ये छोटी वाली के अंदर शायद ना चले, क्योंकि अब बड़ी वाली का पावर ना गाइस काफी ज्यादा है। और हाँ गाइस, अगर आपको चाहिए कि वीडियो जिसके अंदर हम इंक्रीज करें छोटी वाली एयरगन का पावर, तो इसके पहले जो हमने वीडियो डाला था इसके अंदर आप कर देना 25 लाइक, जिसकी लिंक आपको मिल जाएंगी डिस्क्रिप्शन में। तो ये छोटी वाली तो गाइस इसके अंदर मैंने डाल दिया, ये हो गई लोड। तो फिर चलिए फिर से इस ग्लास के ऊपर चलाते हैं हम ये वाली बड़ी वाली हमारी एयर गन। सो गाइस ये भी शायद इसके अंदर फंस चुकी है। यस गाइस ये भी इसके अंदर फंस चुकी है। चलिए एक और बार फोड़ते हैं, शायद निकल जाएगा। और राइट गाइस, तो ये निकल चुकी है क्योंकि इसकी पावर ना ज़्यादा थी। और ये रही जो कि अब और ज़्यादा पिचक चुकी है गाइस, क्योंकि हमने डाला था इसको बड़ी वाली के अंदर और ये थी पिचकी हुई, तो इसके अंदर से कुछ हो नहीं सका ग्लास को। लेकिन हाँ, हमने नई वाली डाली थी तो उससे पूरा जो कांच है उसके आर पार हो गई गाइस। सो गाइस अगर आप चाहते हैं ये वीडियो कि हम बड़ी वाली के अंदर ऐसा टेस्ट करें कि ये ऐसे कितने ग्लास को तोड़ सकती है, तो कर देना 35 लाइक्स, तो वो भी वीडियो आ जाएगी कि हम ऐसे कितने ग्लास को बड़ी वाली की मदद से तोड़ सकते हैं। वो भी वीडियो आ जाएगी अगर आपको चाहिए तो कर देना 35 लाइक्स, तो वो भी वीडियो मैं लाने वाला हूँ। सो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग।